गाइस कल फिर आगे की तरफ बढ़ेंगे हम। इसको हम खोलेंगे तो दोस्तों थोड़ा फ़ोन आने की वजह से जो है थोड़ा देर के लिए ब्रेक हो गया था। नो प्रॉब्लम। जैसे आपको मालूम है दोस्तों इसको वाटर फिटिंग हो गया खराब। इस वाटर से चेक करेंगे। ऐसे दो पेज कर लेंगे। बाद ऐसे लेंगे हाथ में पेचकस दो पेचकस पहनते हैं अपने हाथ में। उसके बाद आगे की तरफ बढ़ते हैं। ऐसे खोलिए उनको। चौदह नंबर का ये ले लेंगे। 13 नंबर लगता है कि बहुत आसानी से साफ की जाएगी। फिर आगे की तरफ बढ़ते हैं। ऐसे खोलेंगे इसको आराम से। और ये वाटर सील है हमारा। ये दोस्तों वाटर सील।
ऐसे ऐसे लेंगे। फिर आगे की तरफ बढ़ेंगे। अभी तो वाटर से हम लगा लेंगे। ये हमारा नेमा वाटर सील है। कोई कोई साइज रहता है इसीलिए इसमें रख